वेलकम है बच्चों। ये देखो, एक दूसरी वीडियो में अपने मिले हैं। ये है आसू, ये है आर्यन। आर्यन है, ये आलो है। आरो ये है, तुम हो आसू। ठीक है बच्चों, मैं नाम भूल गया था। अभी आप लोग क्या कर रहे हो यार? ये दोनों लोग खेल रहे हो? वाह, वेरी नाइस। ये देखो, ये लोग खाना बना रहे हैं, कैसा कैसा खेल रहे हैं। आज बच्चों वीडियो को पूरा देखना है, जाना नहीं। ये आरो को क्या मिला है, ये देखो। ओहो बच्चों, बहुत ध्यान से वीडियो देखना, बहुत अच्छी वीडियो है। ये लोग क्या कर रहे हैं? छानने वाला का है, जरा चिमटा। देखो बच्चों, ध्यान से, बहुत अच्छा ये लोग खेल रहे हैं। अभी खाना बनाएंगे। ये इनको कलछुल मिला है। ये देखो, ये क्या क्या करेंगे आज। आसू, क्या करोगे यार आज आप? आज खेलेंगे। खेलोगे, पर ये अभी क्या कर रहे हो बताओगे? खिलौने से खेले। खिलौने से खेल रहे हो, चलो बहुत अच्छी बात है। और ये आरो क्या कर रहे हैं? आरो क्या कर रहे हैं तुम बताओ आसू? आलो भी खेले। आरो भी खेल रहा है। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा खेलते हो आप लोग। ठीक है बच्चों, ये इतने प्यारे प्यारे इतने खिलौने कहाँ खरीद के लाए हो क्या आप? मैं तो दियो। अच्छा, हम ही ने दिया हुआ है तो आप खेलते हो, बहुत अच्छी बात है। आपको अच्छे लगते हैं ये सब? चलिए ठीक है, आप लोग इसको रोज़ खेलो। आपका ये छोटा सा घर हमने बना दिया है बच्चों। पूरी वीडियो बच्चों देखना। अभी ये लोग खाना बनाएंगे। जरा खाना बनाने का सामान अपना सब मेरे को दिखाइए आप। क्या क्या चीज़ है जरा बताइए तो। ये क्या चीज़ आप हाथ में लिए हो? ये सब शनवा पूरी वाला है। अच्छा और ये दूसरा कुछ। अच्छा, ये छनुआ पूड़ी से छनाला। चला ठीक हो बच्चा। और दूसर कुछ बताओ बाबू। दूसरा कुछ ये बाल्टी है। बाल्टी आई, बहुत अच्छी बात है, ये बाल्टी है। ठीक है बच्चों। लेकिन इसमें का छानने वाला का है, जो चाय में एकदम छानते हैं। चाय छन्नी जिसको बोलते हैं। हाँ। चाय छन्नी तो यार हम लाए नहीं हैं, हम फिर ले आएंगे आपके लिए। अभी दूसरा दूसरा सामान बताइए आप कुछ। ये क्या चीज़ है? चिमटा। चिमटा है जिससे रोटी पकाते हैं। अरे वाह, अभी क्या उठा रहे हो आप? रोटी बेलने वाला आ गया। रोटी बेलने वाला। ये देखो, ये आपका पड़ा है, ये उठा सकते हो। उठाइए जरा, दिखा। टिफिन। ये देखो, अभी रोटी बेलने वाला इनको नहीं चाहिए बच्चों। ये देखो, अब ये क्या बोल रहा है, इसको खोलो। टिफिन को खोल दो आंसू। क्या? टिफिन को जरा खोल दो। आरो बोल, हाँ खोल के दिखाओ इनको। हाँ बच्चों, वीडियो को पूरा देखो बच्चों। ये अभी खोल रहे हैं। खोलने वाले नहीं। लाओ हम दिखाते हैं आपको खोल के उसको बच्चों। ये देखो, इसको ऐसे पकड़ते हैं और इसको देखो कैसे खोलते हैं। ये अब इसको खोल के दो। कैसा खुल गया बच्चों, देखो कितनी प्यारी टिफ़िन है। छोटी सी टिफ़िन जिस पे अपने खाना लेके जाते हैं स्कूल में या अपनी ऑफिस में या अपने जॉब पे। देखो बच्चों, वीडियो को पूरा। टिफिन कर लिया। ये देखो, अभी ये क्या कर रहे हैं। आप उसको बंद कर रहे हो, बंद करके दिखाओ चलो। हाँ, बंद करके आप दिखाओ, कितनी जल्दी बंद करके दिखा सकते हो मुझको। देखो देखो बच्चों, ये कितनी देर में बंद कर सकता है। ध्यान से देखो बच्चों वीडियो को पूरा। अभी जब तक ये बंद कर रहे हैं, जब तक आरो को दिखाते हैं आपको। ये देखो आरो, आरो क्या कर रहे हो? आरो अभी खेलने में बहुत बिजी है। और ये देखो बच्चों, बहुत ध्यान से। अभी उसमें का आप ही ने तो रखा था, उसको ध्यान से देखो किधर है। आरो के पास देखो तो नहीं है। मुझको पता चल गया। हाँ। तुम लगाने वो कहाँ गया? हाँ, ये रहा ना। हाँ, ये अब बताइए, अभी आपको बहुत टाइम लग रहा है। वाह बच्चों, अब लगता है आंसू बंद कर लेगा। देखते हैं अपने ध्यान से, ज़रा इधर भी दिखाइए कैसे आप बंद कर रहे हो, हमें दिखना चाहिए। इधर दिखाओ ज़रा। देखिए। वाह, आपने बंद कर दिया, थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा पर बहुत अच्छा बंद किया है। आंसू को अब दूसरा कुछ करो। आंसू आपने बंद कर दिया, बहुत अच्छी बात है। थोड़ा सही से नहीं हुआ है। टिफिन
फिट कर दिया। हाँ, टिफिन फिट कर दिए। दूसरा क्या करोगे आप, ये बताइए। यार कुछ करना भुला गया यार। अच्छा देखो, आंसू को याद आ गया है कि टिफिन में क्या बंद करना था, टिफिन का ढक्कन। और ये देखो, अब ये अपने मन से कर रहे हैं। देखो बच्चों वीडियो को पूरा। ये देखो, ये देखो, ये लोग खेल रहे हैं, बहुत ही ध्यान से खेल रहे हैं बच्चों। बहुत अच्छे बच्चे हैं ये लोग। वाह, वेरी नाइस। चलो कोई बात नहीं, अभी आप दूसरा कुछ करो आंसू। हाँ, अभी आपसे टिफिन नहीं बंद हो रही है। वाह, ये क्या चीज़ है? इसमें क्या लगते हैं? इसमें ये कुकर का ढक्कन है। आप कुकर ढूंढिए तो वो ढक्कन उसका है। ये आरो से पूछो। ये क्या है क्या? हाँ वही होगा। नहीं वो नहीं है तो दूसरा कुछ होगा, उसको आप ध्यान से देखो। ये रहा ना। ये इधर देखो, ये इस तरफ है। खाना बन गया ना। देखो बच्चों, ये लोग कैसा खेलते हैं। बहुत ध्यान से आप देखो। दाल चावल बनेगी। ये है आंसू और आरो, बहुत प्यारे बच्चे हैं। ये लोग खेलने में इतना देखो बिजी हो चुके हैं। ध्यान से देखो आप लोग। चावल रोटी वाला कहाँ गया? तो रोटी वाला देखो ना, इधर है, ये देखो ना, ये इधर है, ये देखो, ये हाँ ये लाना। ये है रोटी है और ये है बेलना। ये ले लो आप। इसको तो बेलना। बेलना दे दूं? ये लो आप बेलना भाई, ठीक है। रोटी बेलना। हाँ रोटी बेलो जरा। और किस पे पकाओगे? गैस तुम्हारा बाटला कहाँ पे है? जो तुम्हारा गैस सिलेंडर है, चूल्हा सही से रखो। इसको हाँ चूल्हा सही से रखो, फिर उसके बाद ऊपर तावा चढ़ाओ, फिर तुम्हारी रोटी बनेगी। ये देखो, आरो अभी मट्टी लोड कर रहा है ट्रक पे। इसको अभी अपने आरो लेके जाएगा। ये देखो, आरो ने अभी ढक्कन खोला है, ये बंद कर दिया। आरो तो भाई, आरो की तो बात ही अलग है। देखो, ये देखो, ये देखो बच्चों। रोटी बन गई। रोटी अरे आंसू, है आंसू, बोलो यार कि लाइक करो, सब्सक्राइब करो। लाइक करो, सब्सक्राइब करो। इधर देखो पहले हमारे यूट्यूब चैनल को, यूट्यूब चैनल को। ठीक है। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो।